वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। देखिए हमारे कारीगर एंट्री बॉट नेट लगा रहे हैं वहाँ पर लाइव। मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। देखिए उधर दो कारीगर और लग रहा है एंट्री बॉट नेट लगाने के लिए। और ये देखें इस टाइप से हम लोग फिनिशिंग देते हैं। अगर आपको भी कहीं भी फैक्ट्री में या फिर किसी भी जगह आपको इस टाइप का नेट लगाना है, कंप्यूटर से परेशानी है तो संपर्क करें। हम आपको इस तरीके का साइज का नेट बना कर देंगे। देखिए और इधर ये कारीगर को किस टाइप से फिनिश करना है यहाँ पे देखिए। ये आपको किस टाइप का फिनिशिंग और सारा चीज़ मिलेगा। वीडियो को तो नंबर डाल देंगे, इस पर कॉल करें। अगर मैं वीडियो को नंबर बताता हूँ 7033615589